हाय फ्रेंड्स, मैं हूं दीपक और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एक्सोटिक बर्ड यूनिवर्स। आज आप लोगों से एक वीडियो शेयर करना था, इसलिए अपलोड कर रहे हैं। ये जो बज्जी पैरोट के पेयर देख रहे हैं, ये बेहतरीन पेयर है। बहुत अच्छा ब्रीड किया है मेरे पास। मैं इसे लगभग 2017 दिसंबर में लाया था। 10 महीना हुआ है। बेहतरीन ब्रीडिंग प्रोग्रेस है इसका। अब तक 6 ब्रीड कंप्लीट कर चुके हैं। इनका जो चिक्स था वो सेल्फ हो गया था, इसलिए मैं हटा दिया हूँ। अभी नया मटकी भी लगा दिए हैं, थोड़ा साइज बड़ा लगाए हैं। और ये देखिए, फिर से नया अंडा भी दे दिया है। जब इसका चिक्स निकलेगा फिर आपसे शेयर करेंगे। 4-5 अब करके निकल रहा है। ये सब इसका ही बच्चे हैं, पट्ठे हैं। इसमें 14 पेयर है, 14 पीस है, 7 पेयर है। अभी सब पट्ठे हैं। इसमें से 2-4 बच्चे को निकाल लिए हैं। थोड़ा एडल्ट हो गया था, जो पहले का क्लच था उसको अलग से एक पेयर करके सिंगल केज में डाल दिए हैं। पट्टे के साइज देख पता चल रहा है आप लोगों को, अच्छा हेल्दी एक्टिव बच्चा हुआ है। इन्होंने फर्स्ट टाइम ब्रीड किया था जो दिसंबर महीने में लाया था। 1 महीने के बाद जनवरी के फर्स्ट वीक में ही अंडा दे दिया था। फर्स्ट क्लास में सिर्फ एक बच्चा निकला था। फर्स्ट क्लास था इसलिए शायद इन लोगों का नहीं था। सेकेंड क्लास से 3-4 बच्चे करके निकल रहा है। ये देखिए, सेकेंड क्लास के बच्चे की कुछ तस्वीर हैं। इसमें 3 बच्चे निकाला था सेकेंड क्लास में। और उसके बाद थर्ड फोर्थ क्लास से तो लोग बहुत अंडे देना शुरू कर दिया है। लगभग 8-9 करके तो अंडा देता ही है। अभी 4-5 करके चिक्स निकल रहा है। लास्ट टाइम 6 चिक्स निकाले हैं। ये जो लास्ट सितंबर में जो ब्रीडिंग था इसमें से 6 चिक निकाला है। इसलिए मटकी थोड़ा चेंज कर दिए हैं। पहले छोटा साइज़ का मटकी था, उसमें थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था। अभी मटकी चेंज करके थोड़ा बड़ा दे दिए हैं। इनको सेपरेट केज में रखे हैं। केज का साइज़ है 1.5 बाई 1.5 और घर के अंदर ही रखे हैं। प्राइवेसी अच्छा मिलता है। जहाँ रखे हैं वहाँ डिस्टर्बेंस कम है। तो दोस्तों, अब मैं बताऊंगा मेरे बर्ड्स को मैं क्या क्या देता हूँ, खाने पे मेडिसिन में क्या देता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। पहले देखिए, ये है कंगनी, छोटा कंगनी जो बेसिक दाना है वो देता हूँ। इसके साथ सीड मिक्स में धान देता हूँ, जो पैडी बोलते हैं वो। और सूरजमुखी का बीज, ये ब्रीडिंग के लिए बहुत अच्छा होता है, सभी बर्ड के लिए। ये भी देता हूँ। और एक चीज़ था, वो है आपका कुसुम दाना, वो मेरे पास अभी है नहीं, वो भी देता हूँ। ये है आपका भिगो हुआ गंदुम, गेहूँ जिसको बोलते हैं। ये भी सॉफ्ट फूड में बहुत बढ़िया चीज़ है, बर्ड के ब्रीडिंग के लिए बहुत बढ़िया चीज़ है। ये हफ्ते में मैं 2-3 से 2-3 बार देता हूँ। ये है दोस्तों आपका कैटल फिश बोन, समुद्री झाग जो बोलते हैं। कैल्शियम के लिए तो आपको आपका केज में देना ही पड़ता है बर्ड्स का अच्छे कैल्शियम के लिए। और ये है आपका कैल्शियम ब्लॉक,
जो मैं घर में ही तैयार करता हूँ प्लास्टर ऑफ पेरिस और अंडे का छिलका से। ये भी केज के अंदर ही रहता है। जब बार्ड्स ज़रूरत पड़ता है तो इसको खाते हैं कैल्शियम की कमी के लिए। ये बहुत बढ़िया चीज़ है। और मेडिसिन में मैं जो देता हूँ वो आपसे शेयर करता हूँ। वो है आपका ये हिमालयन कंपनी का लीफ 52 हाजमा के लिए बहुत बढ़िया है। ये वीक में एक बार मैं देता हूँ। आधा लीटर पानी में 5 ml करके मिक्स करता हूँ। ये अच्छा चीज़ है, बार्ड्स के हजमी के लिए बहुत बढ़िया काम करता है। और मल्टीविटामिन आता है A to Z बोल के, ये हर मेडिकल शॉप से मिल जाएगा। ये भी देता हूँ। ये 15 दिनों में एक बार देता हूँ। ये मल्टीविटामिन मल्टी मिनरल सिरप है। ये भी आधा लीटर पानी में 5 ml करके देता हूँ। इसका कंपोजिशन देखिए, सब कुछ है इसमें। इसके अलावा आपको हफ्ते में एक बार तो एक फूड देना ही पड़ता है। एक फूड से तो अच्छा ब्रीडिंग मिलता है। जो ब्रीडिंग फार्मूला है वो मैं यूज़ नहीं करवाता हूँ, मतलब ज़बरदस्ती करके इन लोगों से ब्रीड नहीं लेता हूँ। और इसके अलावा इन लोगों को हफ्ते में एक बार उबला हुआ चावल भी देता हूँ। और हफ्ते में 1 से 2 बार वेजिटेबल में कलमी साग, गर्मियों के मौसम में कलमी साग देता हूँ। और सर्दियों के मौसम में मेथी है, पालक है, ये देता हूँ। तो दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।